वो कहते हैं तुम मेरा मान हो, मेरा सम्मान हो। वो कहते हैं मैं तुम्हारी अर्धांगिनी हूँ, तुम्हारे नाम से ही अब ये जीवन मेरा ख़त्म होना ज़रूरी है। वो कहते हैं तुम्हें हक है, मैं तुम्हारा हक हूँ, तुमसे जुड़ी रहूँ और तुम पे ही ख़त्म हो जाऊँ। मायका नहीं मेरी अर्थी तो ससुराल से ही उठनी ज़रूरी है, पर जिंदा मेरा बस ये शरीर ही तो था। मेरे आत्मा का कत्ल भी तुम्हारे ही हाथों हुआ था। उस घर से निकलती अगर जिंदा तो वो भी मेरी लाश ही तो होती। तुम कहते थे मैं बहुत भोली हूँ, नादान सी, और ये दुनिया बड़ी बेवफा है। इसीलिए तुमने मुझे उन 4 दीवारों से बाहर कभी झांकने की भी इजाजत नहीं दी। सच कहा था तुमने, मेरी दुनिया बड़ी बेवफाओं से भरी थी, लेकिन उन 4 दीवारों के अंदर ही। पति को छोड़ के नहीं रहते, घर तुम्हारा वही है, अब वहां से तुम्हारी अर्थी उठनी जरूरी है। मर्द है, गलती अक्सर हो जाती है, बहक जाते हैं, कोई बड़ी बात तो नहीं। वो प्यार तुमसे ही करता है, तुम्हें बस सहना है, चुप रहना है, और बस मैं वही नहीं कर सकती थी। मुझे पहली बार देखते ही तुमने कहा था मेरी चंचल सी आंखें देख, तुम्हारा मन तो मरते दम तक नहीं भर सकता। और उन्हीं आंखों में पर्दा डाल तुमने मेरे आत्मा का कत्ल किया। पर फिर भी सब कहते हैं तुम बहक ही तो गए थे। पर क्या मैं बहक जाती तो तुम अपना पाते मुझे? तुम्हारे छलावे के भीड़ में मैं खो गई हूं। मुझ में अब इतनी हिम्मत नहीं कि मैं खुद को ढूंढ भी पाऊं। पर तुम्हारे छलावे भरे कमरे में रहकर मैं शायद ही कभी खुद को आईने में देख पाती। हो सकता है तुमने इस बार मुझसे सच कहा हो सकता है तुम इस बार मुझसे थोड़ा ज्यादा प्यार कर भी लेते, पर मैं अपने आप से प्यार नहीं कर पाती। तुम्हें शायद माफ भी कर दूं, पर उसके बाद मेरी रूह मुझसे नफरत करती। मैं सिंदूर तो लगा लेती, पर तुमसे खुशबू अब किसी और की आती है, और ये मैं सह नहीं पाती। और ठीक कहा था तुमने, तुम्हें छोड़कर मैं जाती भी कहाँ, क्योंकि ये समाज मुझसे कहता है कि मैं तुम्हारे छलावे को माफ कर दूं, खुद के आत्मसम्मान को भूल के। और बस वही मुझसे हुआ नहीं। और सुनो, माँ जब इस बार फिर से मुझे विदा कर रही होंगी ना, हो सके तो कहना उनसे, उठी अर्थी बेटी की वहीं से जहां से उठनी जरूरी थी।